यहाँ सामने। अच्छा अच्छा ये सारी ये सब ड्राइव है तो वहाँ आ गई। मैगी देंगे वहाँ से वहाँ। देखिए कितना पानी है। हॉस्पिटल में भी पानी भर गया यहाँ पर नीचे बहुत ज़्यादा। बंद पड़ा है, मेडिकल बंद पड़ा है। वहाँ तक चले गया था तो बाहर तक हैं? नीचे पूछा मैंने उनसे। ये हमारी बाइक ये आप लोग देख सकते हैं थाना कंथल में रोड से अंदर पानी आता हुआ दबादब, और ये मंदिर प्रांगण में भी पानी घुस चुका है। और ये देखिए आप थाना, ये गाड़ियाँ देखो कितनी आधी से ज़्यादा पानी में डूब चुकी हैं। और थाना कार्यालय तो यहाँ भी पानी पानी लबालब हो चुका है हवालात में। यहाँ से पानी चूरा अंदर साहिब की कमर में पानी, कार्यालय में पानी घुस चुका है। Go, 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 go.